इसको लगा था उल्टी हो रही थी बच्चे को। यहाँ से कालीबाग हॉस्पिटल से दवा ली, मैडम गरबा के होम्योपैथिक स्पेशलिस्ट, उन्होंने अगर दवा दी। अब इनको बहुत आराम है बच्चे को। कितने दिन में आराम हुआ? मैडम कम से कम 3 दिन में आराम हुआ है। आप हाथ आएगा इसलिए बोली देखो खेल लिया आराम से। अब रो के तो नहीं उठती? नहीं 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 मैडम, नहीं वो कुछ नहीं। अब नहीं हो रही ना उल्टी? नहीं नहीं अब नहीं, सही है।